नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुनील कुमार आज आपको सर्दी जुकाम बुखार के बारे में बताने जा रहा हूँ। बुखार चाहे वो बच्चों को हो, चाहे बड़ों को हो, चाहे 101 से लेके 105 डिग्री हो, उसके अंदर हमारी दवाई इक्विपिटेरियो हो। दिन में 3 बार 10-10 बूंद पानी के साथ मिला के लेनी है। अगर साथ में खांसी है, चाहे वो बलगम वाली हो, चाहे नॉर्मल खांसी हो, तो ब्रायोनिया और डोसेरा इन दोनों को आपस में मिलाकर 10-10 बूंद दिन में 3 बार गुनगुने पानी के साथ लेनी है। तो आपके बुखार के साथ-साथ खांसी भी सही हो जाएगी। धन्यवाद।